لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم فتبارك الله أحسن الخالقين صلوات پڑھ دے محمد اب حضرات سے گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ ہم اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحومہ حسین بانو بنت بادشاہ حسین صاحب کی صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. مجمع مومنین کا ہے جو عاشق ہیں چہاردہ معصومین علیہ السلام کے, اور مرحومہ کا نام حسین بانو. تو میں سوچ رہا تھا کہ کس آیت کا انتخاب کروں کہ جس میں یہ مجمع مومنین کا آ جائے, عاشق چہاردہ معصومین بھی سمجھ میں آ جائے اور نام حسین بھی سمجھ میں آ جائے. اس لیے میں نے سورہ مومنون کی آیت نمبر 14 جس میں اللہ اپنے آپ کو سب سے بڑا حسین کہہ رہا ہے اس کا انتخاب کیا ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. فتبارک اللہ احسن الخالقین. یقیناً ایک زن مومنہ کے ایصال ثواب کے لیے یہ مجلس عزا منعقد کی گئی ہے. دو چار باتیں ضروری ہیں جو پیش کرنی ہیں, انشاءاللہ اصل مطلب کی طرف بھی آ رہا ہوں. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر دروازے پر فقیر آئے تو اسے صدقہ دیں گے تو زیادہ ثواب ملے گا, لیکن خاندان میں اگر کوئی غریب ہے تو اس کا ہم حال کبھی نہیں پوچھتے ہیں. لوگ سوچتے ہیں کہ دوسرے شہروں کے اگر مریض کی عیادت کریں گے تو اس کا ثواب زیادہ ہے, لیکن گھر میں مریض تڑپ رہا ہے اس کی دیکھ بھال کی پرواہ بہت سے افراد کو نہیں ہوا کرتی ہے. مجھے یہ جان کر بے حد خوشی ہوئی, جب سے یہ تذکرہ مجلس کا چل رہا ہے سب لوگ یہی تعریف کر رہے ہیں کہ مرحومہ کی بڑی خدمتیں گھر والوں نے کیا, بچوں نے کیا, ماشاءاللہ داماد لوگوں نے کیا, بیٹیوں نے, اور جو بھی افراد متعلقین ہیں سب نے بہت خدمت کیا. یہ بات جان لیجئے کہ اگر گھر کے بزرگ اچھے رہیں گے, اگر گھر کے بزرگ صحیح و سالم رہیں گے, یا لفظوں کو بدل دیتا ہوں تاکہ نوجوان جلدی سمجھ جائے, اگر گھر کے بزرگ خوش رہیں گے تو بچے بھی خوش رہیں گے, جوان بھی خوش رہیں گے, حال بھی خوش رہے گا, مستقبل بھی خوش رہے گا. لیکن اگر گھر کے بزرگ ناراض رہے, دکھی رہے, تو کتنا بھی کما لو پیسہ مل جائے گا سکون نہیں ملے گا, دولت مل جائے گی لیکن چین نصیب نہیں ہوگا. کچھ بچے جب کمانے لگتے ہیں تو جب رسید کٹواتے ہیں تو اپنے نام کی کٹواتے ہیں, ابا کو مائنس کر دیتے ہیں. کچھ پروگرام کرتے ہیں تو نوجوان, جو بچوں میں نوجوانوں کو میں دیکھ رہا ہوں کچھ چیزیں آج کل, تو جو نوجوان بچے آج کل کمانے کے لیے نکل رہے ہیں, پیسہ زیادہ کما رہے ہیں,
तो अब पोस्टर पे अपन बाप का नाम देने के बजाय अपना नाम दे रहे हैं। अगर तुम अपने बाप के नाम को जिंदा रखोगे तो अल्लाह तुम्हारे नाम को जिंदा रखेगा। अगर बाप को माइनस करके चलोगे कभी प्लस में नहीं आ सकते हो, अगर बाप को प्लस में लेके चलोगे तुम्हें कोई माइनस में नहीं कर सकता है। एक शख्स ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ऐजाने ग्रामी पूछा कि ये बताइए रसूलल्लाह के बीमार की इयादत का सवाब क्या है? अगर किसी बीमार की इयादत की जाए तो उसका सवाब क्या है? अगर बीमार की तीमारदारी तो सारे सवाब बता का, अगर बीमार की तीमारदारी इयादत तो गए हो देखकर चले आए, हर हर कदम पर एक एक हज का सवाब, हर हर कदम पर एक एक हज का सवाब। जो बीमार की इयादत के लिए अपने घर से चलता है और वापस आता है, हर हर कदम पर अल्लाह एक हज मकबूल का सवाब अता करता है। फिर पूछा इयादत के बाद तीमारदारी का क्या सवाब है? अगर उस बीमार की देखभाल खिदमत की जाए उसका क्या सवाब है? तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन सआल मरीजिन, अगर कोई किसी बीमार के लिए कोशिश करता है, देखिए लफ्जों की बारीकियों को समझिए, कोशिश करता है, चाहे वो उसकी हाजत को यकज़ा हाजत हो, चाहे उसकी हाजत को पूरी कर सके या पूरी न कर सके, लेकिन अगर सिर्फ कोशिश करता है, खरजा मिन जुनूब ही का यौमा वुलदत मिन बतन उम्म ही, वो अपने गुनाहों से इस तरह से खारिज हो जाता है जैसे ही आज ही माँ के पेट से पैदा हुआ। जो सिर्फ कोशिश करता है और जिसने खिदमतें की हो, जिसने देखभाल किया हो, तो उसे रहा नहीं गया। वो जो मैंने बात कही ना कि बाहर वालों को लोग ज्यादा सवाब समझते हैं घर वालों का, व इन कानल मरीज मिन अहले बैत ही, चाहे वो मरीज उसके घर वालों में से ही क्यों ना हो, फरमाया नाम, हाँ अगर घर वालों में से है तब भी उसका यही सवाब है। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो सूरह मोमिनून की 14वीं आयत में खुदा फरमा रहा है, फतबारकल्लाह अहसनुल खालिकीन, मुबारक है वो अल्लाह जो बेहतरीन खल्क करने वाला है, बनाने वालों में सबसे खूबसूरत और सबसे हसीन सबसे बेहतर खुदा है, जो बरकतों वाला है, तबारक अल्लाह, उसने अपनी ज़ात के लिए लफ्ज़ तबारक का इस्तेमाल किया है, खिलकत का तस्करा बाद में रखा है, अल्लाह ने अपनी ज़ात को बाबरकत पहले बनाया है ताकि पैदा होने वाले रिस्क के लिए परेशान ना हो, इसलिए कि पैदा करने वाला कोई कंजूस नहीं है बल्कि बा बरकत ज़ात है, तो वो बरकत जितनी चाहता है अता करता है। ऐज़ाने गिरामी, अब ये बरकत किसी भी चीज़ में हो सकती है, कभी अल्लाह इंसान के इल्म में बरकत करता है, कभी अमल में बरकत करता है, कभी औलाद में बरकत अता करता है, कभी माल और दौलत में बरकत अता करता है, और वही खुदा अगर चाहे तो बरकतें छीन भी सकता है। अगर वो बरकत देने पर आ जाए तो किसी के इल्म में इतनी बरकत देता है कि 3 दिन का बच्चा भी 4 आसमानी की किताबों की तलावत करता हुआ नजर आता है। अगर अल्लाह बरकत देने पर आ जाए इल्म में, तो 3 दिन का बच्चा 4 आसमानी किताबों की तलावत करता हुआ नजर आता है, और अगर अल्लाह इल्म की बरकत छीन ले तो 40 बरस के बाद भी सूरह बकरा याद नहीं हो पाती है। और अगर अल्लाह किसी के अमल, देखिए मुझे पता है कि माहौल थोड़ा सा गर्म है, लेकिन इसको नारे हजरी से इतना गर्म कर दीजिए कि सूरज अपनी गर्मी भूल जाए आपके दिल की गर्मी देखकर। बाबा दे बोला नारे सलावत, कुछ लोग मुस्कुरा रहे हैं, नारा लगा रहे मुस्कुरा रहे, जवाब नहीं दे पा रहे वैसा जैसा नारा लग रहा है। मिलकर सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो अल्लाह अगर अमल में बरकत देता है और वो चाहे तो अमल से बरकत भी छीन सकता है। ज्यादा करना, ज्यादा होना ये बरकत नहीं है, समझ रहे, बहुत ज्यादा होना ये बरकत नहीं है। अमल में अगर बरकत नहीं देता खुदा, ये बताइए कि इंसान अपने खुदा से सबसे ज्यादा करीब किस चीज से होता है?
सबसे ज्यादा करीब किस चीज से होता है? आपने मैग्नेट देखा होगा, है ना, जैसे ही करीब करेंगे लोहा फौरन क्या होगा, उसके करीब आ जाएगा। लेकिन अगर मैग्नेट को उलट दीजिए, वही लोहा जो करीब आ रहा था वो दूर हो जाएगा। तो कभी कभी बहुत तेजी से करीब करने वाली चीज अगर सिस्टम पलट जाए, तो वही मिजाज उलट जाए, फितरत बदल जाए, नीयत बदल जाए, तो करीब करने वाली चीज फौरन दूर कर देती है। इंसान को खुदा से सबसे ज्यादा करीब करने वाली चीज का नाम सजदा है। तवज्जो फरमाइएगा, अब जितना सजदा होगा उतनी अल्लाह से कुर्बत बढ़ती चली जाएगी। लेकिन अगर अल्लाह बरकत नहीं देता तो जमीन के चप्पे चप्पे पर सजदा करने के बाद भी शैतान अल्लाह के करीब नहीं, अल्लाह से दूर कर दिया जाता है। और अगर अल्लाह अमल में बरकत देता है तो अली की एक जरबत इबादत सकलैन पर भारी नजर आती है। सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले। तो बरकत देने वाला जो है वो ज़ात है परवरदगार आलम की। इसी तरह से खुदावंद आलम किसी के अमल में, किसी के इल्म में, किसी के ईमान में, किसी की दौलत में, दौलतें तो बहुत बड़े बड़े दौलतमंद इस दुनिया से गुजरे हैं तारीख़ इस्लाम में, नाम के बहुत दौलतमंद गुजरे मगर काम के दौलतमंद नज़र नहीं आते हैं, चूँकि अल्लाह ने उस दौलत में बरकत नहीं रखी। लेकिन जिस खदीजा की दौलत में अल्लाह ने बरकत रखी, उसका माल आज भी दौलत इस्लाम, सरमाए इस्लाम बनकर सारे जहान में गर्दिश कर रहा है। इसी तरह से अल्लाह किसी के काम में बरकत रखता है। चलिए मैं लफ्जों को कुछ कम करता हूं, किसी के काम में बरकत नहीं नजर आती और किसी के नाम ही में अल्लाह ने बरकत रख दिया है। किसी के तो काम में ही बरकत नजर नहीं आती, लेकिन अल्लाह ने किसी के नाम में ही बरकत रख दिया है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मासूमीन अलैहिस्सलाम की हदीस में यह है कि जिस घर में ये दो नाम हो, उस घर में फकर फाका कभी वारिद नहीं हो सकता है। या तो मोहम्मद का नाम हो या फातिमा का नाम हो, जिस घर में ये दो में से कोई नाम होगा उस घर में कभी फकर फाका और तंगदस्ती दाखिल नहीं हो सकती। तो बरकत देने वाला परवरदगार आलम है वो, कभी कभी खुदावंद आलम किसी की उम्र में बरकत दे देता है। बहुत से ऐसे उलमा हैं कि अगर उनकी उम्र को आप देखेंगे तो उनकी ज़िंदगी में जितने सफ़ात उन्होंने लिखे हैं, जितने सफ़ात उन्होंने लिखे हैं उनके दिनों से ज़्यादा है, जितने दिन के वो हैं उससे कई गुना ज़्यादा उनके लिखे हुए औराक और लिखे हुए सफ़ात हैं। तो असल चीज़ है कि खुदावंद आलम, अब लोग कहेंगे जनाब ये कितनी बरकत बरकत, तो मैं बरकत उठा भी तो नहीं सकता हूँ। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो जल्दी से बात समझ में आ जाए, मजलिस के बाद एक चीज बढ़ती है, उसका भी नाम जो रखा गया तो कुछ और नहीं रखा गया, क्या रखा गया? तबर्रुक रखा गया, तबर्रुक रखा गया। ये भी इसी बरकत से है भैया। इतनी ही बरकत है कि जो इंसान अल्लाह के अलावा किसी के सामने कभी हाथ फैलाने के लिए तैयार नहीं होता, वो भी तबर्रुक के सामने दोनों हाथ फैलाता हुआ नजर आता है। तो जो तबर्रुक अहले बैत के नाम से मंसूब हो जाए, उस तबर्रुक के सामने जमीन वाले हाथ फैलाते हैं, और जो तबर्रुक खुद दरे अहले बैत से तकसीम हो, आसमान वाले अपना हाथ फैलाते हुए नजर आते हैं। सलावात पढ़ें मोहम्मद वाले। तो खुदावंद आलम, इसी तरह से अल्लाह नस्ल में बरकत, बहुत ज्यादा होना किसी वक्त में यह नस्ल की बरकत का सबब नहीं। जिस वक्त वाकए करबला हुआ, उस वक्त बनी उमैया के 2500 बच्चे सोने के पालने में पल रहे थे। कितने बच्चे? 2500 बच्चे सोने के पालने में, झूले में पाले जा रहे थे। अब वो पीतल में कितने थे, चांदी में कितने थे, लकड़ी वालों का तो कोई शुमार ही नहीं है। इधर इतने थे और इधर जो मुकाबले में मौजूद है वो सैयद सज्जाद, वो सैयद सज्जाद। इसीलिए जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह ने इशारा किया, और फरमाया कि अंतुम, जब लोगों ने मजाक उड़ाना शुरू किया, अंतुम मिन ज़रारिल अबतर, और सैयद सज्जाद की तरफ इशारा करके कहा, हाजा
मिन बकियतिल कौसर, तुम लाखों सही मिट जाओगे इसलिए कि तुम अब्तर की औलाद हो, ये अकेला सही कयामत तक बाकी रहेगा इसलिए कि कौसर की औलाद हो। लिहाजा अल्लाह जिस नस्ल में बरकत अदा करना चाहता है उस नस्ल को बाबरकत बनाता है, तो बरकत देने वाला खुदा है, तो ज़ात खुदा वंदे आलम जो है वो सोर्स ऑफ बरकत है। तो एक चीज़ होती है सोर्स, कभी कभी आप सोर्स तो लगाते हैं लेकिन काम नहीं होता, कहा भाई काम क्यों नहीं हुआ, कहा सोर्स तो लगाया लेकिन फोर्स नहीं था उसमें, सोर्स में कोई फोर्स नहीं था। तो एक है बरकत का सोर्स और एक है बरकत में फोर्स लाने वाली चीज़। जो सोर्स है वो ज़ात खुदा है, और जो फोर्स पैदा करती है, जो उसमें पावर देती है, वो है इंसान की नीयत, वो है इंसान की नीयत। अगर नीयत अच्छी है तो हर चीज़ में बरकत है, और अगर नीयत बुरी है तो फिर किसी चीज़ में बरकत नहीं हो सकती। एक नौशेरवान आदिल का वाकया बड़ा मशहूर है कि वो एक जंगल से गुजर रहा था, और गुजरने के बाद उसे जब बहुत ज़्यादा प्यास लगी और भूख लगी, बड़ा परेशान हुआ, लगता था कि दम निकल जाएगा, तो एक देखा कि एक ज़ईफ़ा है, और उससे इसने बयान किया, उसने कोई बात नहीं आप हमारे मेहमान हैं बैठिए बैठे। वो एक बर्तन लेकर गई और बकरी उसके पास मौजूद थी, उसने दूध निकाला, और निकालने के बाद कहने लगी कि अस्तग़फिरुल्लाह, लगता है कि हमारे बादशाह की नीयत में कुछ खोट आ गया है। अब ये नौशेरवान आदिल जंगल में, अब वो बुढ़िया की बात ज़ईफ़ा की बात सुनने के बाद वो परेशान हो गया कि इसे पता नहीं है कि मैं कौन हूँ, लेकिन इसने ये जुमला क्यों कहा, भाई उसकी बकरी से मेरा क्या मतलब है, कि बादशाह की नीयत में लगता है कोई खोट आ गया। तो नौशेरवान आदिल ने उसको बुलाया अपने पास और कहा कि ज़रा मुझे ये बता दो कि ये तुमने क्यों कहा कि बादशाह की नीयत में खोट आ गया है। कहा सरकार वजह यह है कि इसके पहले जब भी मैं बकरी से दूध निकालती थी तो ये पतीली भर जाती थी, दूसरी लाना पड़ता था, और आज जब मैं निकाल रही हूँ तो ये आधी भी नहीं निकली। तो हम समझ जाते हैं अगर बादशाह की नीयत अच्छी होती है तो आवाम खुशहाल रहती है, और अगर बादशाह की नीयत खराब हो जाती है तो बरकत ख़त्म हो जाती है। तो नौशेरवान ने कहा कि तू पहचानती है मैं कौन हूँ, कहा कि नहीं मैं तो नहीं पहचानती, कहा कि मैं ही नौशेरवान आदिल हूँ। उसने कहा और आप मुझे पहचानते हैं मैं कौन हूँ, कहा कि नहीं मैं नहीं पहचानता, कह रहे मैं इस इलाके की पागल बुढ़िया हूँ, मुझे नहीं पता मैं क्या कहती हूँ क्या भगती हूँ। कहा नहीं तू पागल नहीं है, बहुत समझदार है, जो तूने कहा है हकीकत यही है, इसलिए कि जब मैं तेरे इलाके से गुजर रहा था और मैंने इतने ज़्यादा तुम्हारे जानवरों को देखा तो मैंने सोचा अगर थोड़ा सा टैक्स लगा दिया जाएगा तो तुम्हारा भी कुछ नहीं जाएगा और हमारे भी खजाने का थोड़ा सा भला हो जाएगा, तो टैक्स लेने से पहले ही बरकत खत्म हो गई। तो आज सारे टैक्स तो लिए जा रहे हैं लेकिन बरकत नजर नहीं आ रही है, क्यों, इसलिए कि नीयत में खोट आ गया है। सलावत पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद, अच्छू कि मुझे सबको लेके चलना है, अपने भाइयों को भी जो बहुत देर से बैठे हुए हैं, आधी एक मजलिस तकरीबन कर चुके हैं, कि नीयत से क्या फर्क पड़ता है, ये मैं अपने बुजुर्गों के लिए नहीं है, ये मेरे जो छोटे भाई उन लोगों के लिए है। मोहम्मद भाई आप भी तवज्जो फरमाइएगा, एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, कि क्या फर्क पड़ता है। मिसाल तो बड़ी आम सी है लेकिन इसमें हो सकता है कि बहुत से फलसफे छिपे हुए हों। कभी कभी छोटे जो हैं वो अपने बड़े से जलते हैं, तो ये तो समझ में आता है, तो ये समझ में आता है कि जो छोटा है वो अपने बड़े से, जलना तो किसी को नहीं चाहिए लेकिन ये जल रहा है तो चलो भाई नहीं है तो जल। कभी कभी उल्टा होता है, बड़े अपने छोटे से जलने लगते हैं, जब ये आ जाए तो तबाही और बर्बादी हो जाती है। भाई कोई बड़ा खतीब छोटे खतीब से डरने लगे, कोई बड़ा शायर जो है वो छोटे शायर से मतलब जलने लगे, तो भाई जलने तो अल्लाह ने तो आपको ये इतनी ज़्यादा ताकत और कुव्वत और फिक्र दिया। एक जगह पर दो पड़ोसी थे और वो पड़ोसी ही कैसे दुनिया में कि जो एक दूसरे को चैन से रहने दें। अब जो लोग सुन रहे हैं अगर वो इस मिसाल को सुन लेंगे तो उनको तो शायद रात में भी नींद नहीं आएगी। तो सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद, तो दो पड़ोसी थे, एक किसान था और एक जो है वो जौहरी था हीरा फरोश। तो कहाँ किसान और कहाँ हीरा फरोश। तो हुआ ये जनाब के जो किसान था वो खेती करता था और जो जौहरी था वो हीरा बेचा करता था, उसका अलग काम था इसका अलग काम था। एक दिन किसान ने जो खेत में कद्दू बोया था उसने,
तो कभी कभी आजकल तो देखते ना कि कभी कभी तस्वीर में आती कि इतना बड़ा कद्दू, इतना बड़ा कद्दू, एक कद्दू देखा ट्रक पे लादा हुआ जा रहा था, मतलब बना, आजकल तो बना दे रहे हैं। तो उसके खेत में जहां बहुत से कद्दू थे, एक कद्दू बहुत बड़ा हो गया, बहुत बड़ा सा हो गया। तो उसने सोचा भाई खाने पर आए इंसान तो क्या क्या ना खा जाए, कद्दू क्या है पूरा बाग ही खा जाए, तो इसको खाया ना जाए, ये कद्दू क्या किया जाए। बहुत सोचा मार्केट में क्या कीमत लगेगी, सोचे सोचे उसने कहा देखो दुनिया में ऐसा कद्दू अभी तक हुआ नहीं है, इसलिए क्यों ना ऐसा किया जाए कि इस कद्दू को खाने पीने बेचने पैसे के बजाय चलो अपने इलाके के जो बादशाह है उसको गिफ्ट कर देते हैं, भाई जो हमसे हो सकता है गिफ्ट कर देते हैं, पैसा तो आता जाता रहता है। तो इस नीयत के साथ उसने ठेला वेला मंगवाया और उसके ऊपर पकड़ के उस कद्दू को रखवाया, और रखवा के बादशाह सलामत के दरबार में पहुंचा। पूछा गया कौन है, कहा कह दो कि वो किसान गरीब आया है। कहा क्या क्या है, कहा कि वो हम बादशाह सलामत के लिए एक तोहफा लेकर आए हैं जो हमारे यहाँ बड़ा ही अलग और यूनिक चीज़ पैदा हुई है। बादशाह को पता चला, कहा भाई ले आओ चलो जो भी है ले आओ। क्या है देखा, बड़ा खुश हुआ, कहा कि भाई चलो तुमने ये समझा के बादशाह को दिया जाए, वजीर इसको रखवाओ अंदर, जाओ जहाँ पे एक अच्छी जगह हो वहाँ पे बेहतर तरीके से इसको रखो। रखवा दिया। बादशाह ने क्या किया, कहा कि भाई इसने इतनी कीमती चीज़ मतलब अपने हिसाब से दिया है। तो बादशाह ने कुछ खजाना और कुछ हीरा निकाल के इसको दिया, कहा कि तूने अपनी बिसात के मुताबिक दिया, मैं अपने हिसाब से जो चाहता हूँ देता हूँ। अब ये जब लेके गया तो इसके तुम्हारे के न्यारे हो गए, अब खेत खलियान कहाँ, माल मकान ये वो तू मैं। अब जो जौहरी था हीरा, कहते हैं कि लोग अपनी परेशानी से उतना परेशान नहीं है, दूसरों की खुशी से परेशानी ज्यादा है लोगों को। अपनी परेशानी में कोई परेशान नहीं है, लेकिन दूसरों दूसरा खुश कैसे है इसी में हम परेशान हैं। अगर किसी के साथ हम नेकी ना करें, ठीक है, नेकी करना बुरी बड़ी बात नहीं है, बुराई न करना बड़ी बात है। बुराई न करना, भैया कोई किसी साथ नेकी ना करो, किसी को मत दो, कुछ ना करो, मगर किसी का कुछ लो भी नहीं, सारी दुनिया सेट हो जाएगी, किसी साथ बुराई ना करो। तो कुल मिला जुला के ये हुआ कि जौहरी ने कहा भाई आओ चलो इसका पता लगाएं, ये आखिर क्या माजरा हो गया कि कल तक जो है ये क्या नाम है हमारे घर पे सब्जी लाला के पहुंचाया करता था, और आज जो है ये जबरदस्त आलीशान का पता तो लगेगा। लगाते लगाते कहाँ बात छिपती, भाई गया था कोई छिपा के तो गया नहीं था, तो पता चल गया कि ऐसा ऐसा मामला हुआ है। उसने जो है वो अपने खेत का सबसे यूनिक कद्दू ले जाके बादशाह सलामत की खिदमत में पेश किया, तो उसको उसने हीरा दिया है। उसने कहा अच्छा बेटा क्या तुम हमसे बड़ा तोहफा बादशाह को दे दोगे, कद्दू लेके गया था। इसने अपनी दुकान में देखा, चूंकि इसके पास तो हीरे थे, जो सबसे यूनिक हीरा था, सबसे कीमती और महंगा हीरा था, उसने उसको सजाया संदूक में जबरदस्त तरीके से और अपने साथियों के साथ पहुंचा, दरवाजा खटखटाया। बादशाह ने पूछा कौन है, कहा कह दो कि जौहरी आया है कुछ हदिया और तोहफा लेकर आया है। बादशाह ने कहा चलो तोहफों का सिलसिला शुरू हुआ, लग रहा है कौम बड़ी अच्छी हो गई है। और उसके बाद जब आए अंदर पूछा क्या लाए हो, तो उसने कहा गुलाम नौकरों से खोलो इसे, बक्स खोला गया, उसके अंदर से जो है एकदम चमा चमा आता हुआ हीरा। कहा बादशाह सलामत हमारे पूरे पूरी दुकान में पूरे भंडार में इससे यूनिक और महंगा और कीमती कोई सामान था ही नहीं, सबसे कीमती जो चीज़ थी, सबसे यूनिक चीज़ थी, मैं वो आपके लिए लेकर आया हूँ। तो बादशाह ने कहा कि वाकई तो बहुत तुमने ज़बरदस्त चीज़ पेश किया है। तो बादशाह ने वजीर से कहा कि वजीर देखो जो हीरा इसने दिया ऐसा हीरा तो हमारे पास नहीं, तो चूंकि ये अपने यहाँ की सबसे यूनिक चीज़ लेकर आया है, जाओ हमारे भी महल में देखो सबसे यूनिक चीज़ क्या हो सकती है, वही इसको दिया जाए। बादशाह के वजीर ने कहा ठीक है सरकार, गया खजाने में हर तरफ ढूंढता रहा क्या यूनिक क्या यूनिक क्या यूनिक, तो एक मर्तबा उसकी नजर पड़ गई उस किसान के लाए हुए बड़े वाले कद्दू के ऊपर, और फौरन आकर कहा अरे हुजूर वो यूनिक चीज मिल गई। कहा क्या मिली, कहा जो किसान ने कद्दू ला के दिया था उसके जैसा कद्दू पूरी दुनिया में नहीं है। कहा बहुत सही, गाड़ी पे रखा जाए और बाइज्जत इसको इस जौहरी के घर तक पहुंचाया जाए। अब जौहरी ने देखा तो चेहरा इसका उतर गया, तो पता चला कि अगर नीयत अच्छी हो तो कद्दू के बदले में भी हीरा मिलता है, और अगर नीयत खराब हो तो हीरे के बदले में भी कद्दू ही नसीब होता है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद।
लोग गोश्त गलाने के लिए कद्दू का इस्तेमाल करते हैं, कभी कभी मजलिस चलाने के लिए कद्दू का इस्तेमाल करना पड़ता है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये मिसाल ज़ाहरन बड़ी एक आम सी मिसाल है, लेकिन इसके अंदर बड़ी हिकमतें और जो कुछ भी कहा गया है सब इसी कद्दू और हीरे में घूम फिर कर रह जाएगा, इससे बाहर नहीं निकल पाएगा। तो नीयत अपनी फ्रेश रखिए, अच्छी रखिए, तो तबारक अल्लाह बरकत देने वाला जो है वो ज़ाते खुदा है बरकत देने वाले, और तबारक अल्लाह अहसनुल खालिकीन वो खल्क करने वालों में सबसे ज़्यादा हसीन है। अहसन का सबसे ज़्यादा हसीन है। अहसन कुछ लफ्ज़े हैं जैसे लफ्ज़ अहसन, हसीन, हुस्न, है ना, ये सब क्या है आपस में मिलते जुलते, थोड़ा थोड़ा माना का सबका फ़र्क है, वो सबकी तौज़ी में नहीं। देखिए कोई चीज़ अगर समझा पूछे ताजमहल कैसा है, साहब जल्दी पेन लाइए, उतने कलर लाइए, ये लाइए वो लाइए, बैठ के बनाए, पहले बोले जा रहे हैं ऐसे खंबा, ऐसे पिलर, ये वो, सामने वाला कुछ बना दिमाग में, कुछ हट गया, कुछ रह गया, एक तस्वीर ताजमहल की दिखा दिया, फौरन समझ में आ गया। तो इसी हसीन, ये जो लफ्ज़ अहसन है, हुस्न और हसीन, असल माना क्या हो सकता है हुस्न का और हसीन का, तो मैं अगर एक ही तस्वीर दिखा दूं तो बड़ा आसान हो जाएगा। यही हुस्न जब अपनी आखिरी मेराज तक पहुंचता है तो हसन बनता है। तवज्जो फरमाइएगा, सब मेहनत लेकर आए हूं आपकी खिदमत में, कि यही हुस्न जब अपनी आखिरी मेराज तक पहुंचता है तो हसन बन जाता है, और यही हसीन जब इतना हसीन हो जाए कि कयामत तक इस जैसा हसीन कोई दूसरा न बन पाए तो हुसैन बन जाता है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। जब अपनी आखिरी मंजिल पर हुस्न और लफ्ज़ हसीन पहुंच जाए तो हसन और हुसैन बन जाता है। रसूल खुदा ने फरमाया कि अगर शुजात किसी शक्ल में मुजस्सम हो जाए तो वो अली बन जाए, अगर सखावत, अगर अक्ल किसी शक्ल में मुजस्सम हो जाए तो हसन बन जाए, अगर सखावत किसी शक्ल में मुजस्सम हो जाए तो हुसैन बन जाए, और अगर हुस्न किसी शक्ल में मुजस्सम हो जाए तो मेरी बेटी फातिमा नजर आए। लेकिन मेरी बेटी फातिमा उस हुस्न से भी ज्यादा अजीम, बरतर और बेहतर नजर आएगी। तो ये जो लफ्ज हुस्न है, हसीन, सिर्फ जाहिरी अच्छाई को नहीं कहते। हसन उसे नहीं कहा जाएगा जो सिर्फ देखने में अच्छा हो, बल्कि हसन उसे कहा जाएगा अगर जिस्म साफ सुथरा नजर आ रहा है तो किरदार भी वैसे ही साफ सुथरा हो, तब उसे कहा जाता है हसन और तब कहा जाता है उसे हुसैन। जो हुस्न है, लफ्ज़ हुस्न, चूँकि मरहूमा का नाम हसीन है, थोड़ी सी गुफ्तगू इस लफ्ज़ का सहारा लेकर मैं आगे निकल रहा हूँ। हुस्न की दो किस्में बताई गई हैं। एक हुस्न वो होता है जिसमें कशिश होती है, अप खींचता है, इसे जमाल कहते हैं। वो हुस्न जो अपनी तरफ खींच ले उसे जमाल कहते हैं। हुस्न की एक दूसरी किस्म है जिस हुस्न के अंदर रोब दबदबा होता है, जो करीब आने से रोक लेता है, इसे जलाल कहते हैं। तो जो फरमा रहे हैं, और तरबियत के लिए, मुआशरे के सुधार के लिए दोनों हुस्न की जरूरत है, जमाल की भी, जलाल की भी। इसीलिए अल्लाह ने सबसे पहले अपने नूर हुस्न से एक नूर को खल्क किया, तवज्जो फरमाइएगा, और चूंकि दोनों की जरूरत थी इसलिए उसके दो हिस्से किए, एक को अपने जमाल का मजहर बनाया जिसका नाम मोहम्मद रखा, और एक को अपने जलाल का मजहर बनाया जिसका नाम अली रखा। इसी तरह से जिस तरह से दीन को लाने के लिए, दीन को फैलाने के लिए इन दोनों हुस्न की जरूरत थी, इसी तरह कयामत तक इस दीन को बचाने के लिए भी अल्लाह के जमाल की भी जरूरत थी, अल्लाह के जलाल की भी जरूरत थी। इसीलिए करबला के मैदान में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जलाले खुदा के मजहर, जलाले अली का जलाल लेकर गए जिसका नाम अब्बास है, और जमाले मोहम्मद का जमाल अली अकबर को लेकर गए जो हम शक्ले पैगंबर है। ये दो के बगैर तरबियत नहीं हो सकती। और इसी तरह से सारी लफ्जों की बड़ी तशरीह है, सब छोड़ दो, इसी तरह से नस्ले बशर की, नस्ले इंसानी की जरूरतों को, उसकी तरबियत को इन दोनों पहलुओं के बगैर ना मुकम्मल समझा जाएगा।
इसकी तरबियत मुकम्मल तरीके से हो नहीं सकती, इसीलिए नस्ले बशर को आगे बढ़ाने के लिए भी अल्लाह के जमाल की भी जरूरत थी, अल्लाह के जलाल की भी जरूरत थी। इसलिए अल्लाह ने नस्ले बशर को आगे बढ़ाने के लिए जिसे अपने जलाल का मजहर बनाया उसे बाप कहते हैं, जिसे अपने जमाल का मजहर बनाया उसे माँ कहते हैं। जिसे अपने जमाल का मजहर बनाया उसे माँ कहते हैं। माँ की इतनी अहमियत है कि मोहब्बत तो दोनों करते हैं, बाप भी करता है और माँ भी मोहब्बत करती है, बाप भी मोहब्बत करता है माँ भी। माँ के अंदर इमोशन ज़्यादा है, जज्बात ज़्यादा हैं, अगर वो ना हो तो अपनी जान पर खेलकर वो बच्चे को पाल नहीं सकती। बाप बड़े सोच विचार के साथ अपने सारे काम करता है। मोहब्बत बच्चे से दोनों करते हैं। जब बच्चा बाप से पैसा मांगता है तो बाप देखता है बेटा नालायक है या लायक है, तवज्जो फरमाइएगा, बातों को सुनता है या नहीं सुनता, अच्छे काम करता है या बुरे काम करता है। लेकिन जब वही बेटा माँ से पैसा मांगता है तो माँ कहती कुछ भी हो है तो मेरी ही औलाद। भाई देखिए मैं आपको कहाँ से कहाँ लेकर जाना चाहता हूँ, बाप सारी चीज़ों को देखता है लेकिन माँ की मोहब्बत इतनी शदीद है कि वो अता करने में इसके गुनाहों और खताओं को नहीं देखती है। इसीलिए अल्लाह ने जब अपनी मोहब्बत का ऐलान किया तो ये नहीं कहा कि मैं अपने बंदों से 70 बाप की तरह मोहब्बत करता हूँ, बल्कि कहा मैं अपने बंदों से 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। अल्लाह ने भी जब अपनी रहमानियत की मिसाल देनी चाही तो जिस लफ्ज़ का खाब किया उस लफ्ज को मां कहते हैं। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। अल्लाह ने भी जिस लफ्ज का इंतखाब किया अपनी मोहब्बत को जाहिर करने के लिए, अपनी रहमानियत को जाहिर करने के लिए, उस लफ्ज को मां कहते हैं। मां के साथ नेक गुफ्तगु ही तिलावत कुरान है। एक किताब है जिसका नाम मफातीहुल जनान है, पढ़ते रहते लोग, बहुत से लोग पढ़ते हैं। एक साहब थे ईरान में जो हरमे हजरत मासूम कुम सलामुल्लाह अलैह में रात दिन मफातीहुल जनान पढ़ा करते थे। मिलकर सलावत पढ़ते मोहम्मद। तो एक दिन जो है खुद मुझे ये बात पता चली और उनके घर वालों के ही जरिए से, चूंकि एक ऐसी चीज़ है हर जवान को इस बात पर तवज्जो रखना चाहिए। उनकी माँ ने कहा कि मेरा बेटा 6 साल से मेरे पास नहीं आया है और मैं जो तड़प तड़प के रह जाती हूँ, और बेटा क्या कर रहा है, मफातीहुल जनान पढ़ रहा है, वहाँ दुआ पे दुआ पढ़ रहा है, सूरज ग्रहण की दुआ, चांद ग्रहण की दुआ, रात की दुआ, दिन की दुआ, सुबह की दुआ, ये अमाल, बुध का अमाल, मंगल का अमाल, और अम्मा क्या कह रही है कि मैं तड़प तड़प के परेशान हूँ। तो याद रखिए, मैं दो जुमले में सारी बातों को समेट रहा हूं कि माँ के साथ नेक गुफ्तगु ही सवाब के एतबार से, माँ के साथ नेक गुफ्तगु ही तिलावत कुरान है, और माँ के लबों से निकली हुई एक छोटी सी दुआ पूरी मफातीहुल जनान है। इसलिए अपने घर के बुजुर्गों की दुआओं लेने का बहाना तलाश करो कि कैसे वो हमें दुआएं दें। कुरान ने नहीं कहा कि जब वो जवान रहें तब तुम उन पर उनको उफ ना कहो, तब तुम्हारी मजाल कहाँ है कि तुम उफ आफ करोगे, जब वो जवान है तब फिर कहाँ, कब कहा, केबर, जब उन पर ज़ईफ़ी तारी हो जाए, जब ज़ईफ़ी तारी होगी तो कम सुनने लगेंगे, 3 बार पूछेंगे गुस्सा आएगा तो उफ ना कहो, कहीं जाओगे वो भी कहेंगे चलने के लिए उफ ना कहो, कुछ काम के लिए कहेंगे तुमको कि अभी कर दूंगा अभी कर दूंगा अभी कर दूंगा, वो परेशान होंगे उफ ना कहो, वो तो ये सब करेंगे ही, उसी करने के लिए बहुत अकलमंद समझदार माँ बाप के लिए कुरान ने नहीं कहा है कि उफ ना कहो। अगर वो बूढ़े हैं, बीमार हैं, ना समझ, चूंकि मन नामिर हो नो नक्किस हो फिल खल्क, जिसे हम बुजुर्ग करते हैं उसे हम फिर उसकी खिलकत अवलिया की तरफ पलटा देते हैं, तो जो हरकतें तुम बचपन में करते थे ये प्यार से उसको पूरा किया करते थे, वो काम ये अगर बुढ़ापे में कर रहे हैं तो ये अब तुम्हारा इम्तिहान शुरू हो गया है। सलावत पढ़ दें मोहम्मद वाले मोहम्मद। चलिए मैं अपनी सारी बातों को छोड़ देता हूँ। माँ की जो अहमियत है वो बहरहाल इंसान, एक कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको समझाया जाए,
माँ की अहमियत तकरीर से समझाने वाली चीज नहीं है। माँ की अहमियत इंसान की नहीं बल्कि मखलूकात की फितरत खुद उस बच्चे को समझाती है कि माँ की अहमियत क्या है। जिस तरह से बच्चे की मोहब्बत माँ बाप के दिल में डालने की ज़रूरत नहीं है, जो भी जानदार है अल्लाह फितरतन उसके ज़हन और दिल में डाल देता है कि मोहब्बत तुम्हारी कैसी होनी चाहिए। तो माँ का असर इतना ज़्यादा होता है तरबियत के अंदर, माँ का असर इतना ज़्यादा होता है कि अगर माँ साले है तो अक्सर उसकी औलाद भी नेक और पाकीज़ा नज़र आएगी, और अगर माँ गैर साले है तो अक्सर उसकी औलाद भी गैर साले नज़र आएगी। यही वजह है कि कायनात में बहुत से मासूम की औलाद तो गैर साले और गुमराह नज़र आ गई, लेकिन किसी मासूमा की औलाद गैर साले और गुमराह नज़र नहीं आती। मैं मिसाल के तौर पर कुछ बातें दो तीन जुमले कह दूं कि अगर माँ पाकीज़ा है, माँ की तरबियत अगर मुकम्मल है, माँ की तरबियत अगर पाकीज़ा है, तो गैर मजहब का होने के बाद भी कलमा पढ़ के कश्तिये नजात का दामन थाम के, तवज्जो फरमाइएगा, कश्तिये नजात का दामन, हुसैन का दामन थाम के वहबे कल्बी के नाम से कायनात में अपनी तारीफ रकम करता है। लेकिन अगर माँ की तरबियत नामुकम्मल हो, नाकिस हो, गैर साले हो, तो नुतफे नूह से भी मिलने वाला बेटा कश्तिये नजात को छोड़कर गर्क होना कबूल कर लेता है। अब जुमला मैं आपके हवाले कर रहा हूं, अब देख लेना कि वक्त का नबी जब बुलाता है तो जो आ जाए समझना या उसकी नहीं, उसकी मां की तरबियत का असर है, और जो बुलाने से भाग जाए वो कमजोर नहीं, उसकी मां की तरबियत कमजोर, मां की तरबियत कमजोर। और ये इतनी अहम चीज है कि जब यह आयत नाजिल हुई कि उम्महातुल तुम्हारे माए हैं, अजवाज पैगंबर को भी लकब दिया गया कुरान में, कहेगा माँ का, चूंकि बहुत से लोग नबी की अजवाज से बाद वफात पैगंबर शादी करने की तमन्ना रखते थे, बहुत से लोग बाद एक तो तारीखों में कि वफात पैगंबर के बाद शादी की तमन्ना रखते थे, तो आयत कुरान आ गई, खबरदार उम्महातुकुम, ये तुम्हारी माएँ हैं, मोमिनिन की माएँ से शादी नहीं हो सकती वफात पैगंबर के बाद भी। लेकिन बहरहाल एक तोहफा तो मिल गया। अब जब ये आया तो कुछ अजवाज ने जनाब फातिमा जहरा की तरफ देखा के रिश्ते में तो सलवात पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद के रिश्ते में तो हम माँ लगते ही थे, अब तो हम कुरानी माँ हो गए, अब तो हम कुरानी माँ हो गए। नबी ने जब ये मिजाज देखा, एक मरतबा त्योरियों पे बल पड़े, आवाज दी इस बात पर फातिमा के सामने नाज ना करिएगा के मोमिनीन की माँ है, अगर आप मोमिनीन की माँ है तो फातिमा तो उम्मो अबीहा, फातिमा अपने बाप की माँ है, फातिमा अपने बाप की माँ है। तो जो रसूल के, जिसे रसूल माँ कह दे, जो उसका एहतराम क्या करेगा। नबी ने जिस फातिमा को माँ कहा, इसी लफ्ज का एहतराम कर लेते कि नबी ने सैयदा को उम का लकब दिया है, लेकिन दरवाजे पर आग और लकड़ियां लेकर मुसलमान हाजिर हो जाते हैं। तो क्या है ये मोमिनीन की माँ से मोहब्बत, रसूल की माँ से मोहब्बत दिखाई है, रसूल की माँ से तो मोहब्बत का आलम यह है कि दरवाजे पर आग और लकड़ियां लेकर आ गए। अल्लाह अकबर, मरहुमा इस दुनिया से हालत बीमारी में रुख्सत हुई हैं। कोई कितना ही बीमार क्यों ना हो जाए, मर्दों में कोई कितना ही बीमार क्यों ना हो जाए, लेकिन सैयद सज्जाद की मजलूमियत अपनी जगह पर है, और औरतों में कोई कितना ही बीमार क्यों ना हो जाए, जहरा की टूटी हुई पसलियों का मरसिया कयामत तक सुबह तलैया मसायबुल लवन्हा सुबह तलैया में सिरना लयालिया का नौहा पढ़ता रहेगा। अजादारा ने मजलूम करबला, नबी का काम था दीन पहुंचा देना, अली का काम था दीन को फैला देना, हुसैन का काम था दीन को बचा देना। तीनों की ती एक एक बेटियां थी, दीन लाने वाले की, दीन फैलाने वाले की, दीन बचाने वाले की। वैसी ही मुसीबतें भी नज़र आती हैं, दीन का लाना आसान है, फैलाना मुश्किल है, बचाना और भी मुश्किल है। दीन लाने वाले की बेटी ने उसका साथ दीन लाने में दिया,
बचा फैलाने वाले की बेटी ने फैलाने में मदद की, बचाने वाले की बेटी ने बचाने में मदद किया। सबके सितम अलग अलग थे, नबी दीन लाने वाले थे तो उन पर भी जुल्म सितम हुआ, कांटे पैरों के नीचे बिछाए गए, ऊपर ओझड़ियाँ फेंकी गई, कूड़े और करकट फेंके गए, लेकिन सर पर तलवार नहीं लगी। अली दीन फैलाने वाले थे तो मुसीबत बढ़ती हुई नजर आई, अब कूड़े और करकट नहीं बल्कि इब्ने मुलजिम की तलवार सर पर पड़ती है और जख्म गहरा आ जाता है। यह दीन फैलाने वाले का सर था, लेकिन दीन बचाने वाले हुसैन का सर रेनो के नैजा पर कूफा और शाम के बाजार में फिराया जा रहा है। और अदादारे मजलूम करबला, इसी तरह उन बेटियों की भी मजलूमियत अलग अलग नजर आती है। जो दीन लाने वाले की बेटी थी उस पर भी जुल्म बहुत हुए, लेकिन सिर्फ उसने इतना कहा था, अगर अली को नहीं छोड़ोगे तो मैं अपने सर के बालों को भी बिखेर दूंगी। अरे कयामत बरपा होने लगी थी, लेकिन बेटा नहीं हुई थी। लेकिन जो दीन फैलाने वाले की बेटी थी, अरे वो ज़ैनब बेमकनाओ चादर बाजारे कूफा और शाम में फिराई जा रही थी। दीन लाने वाले की बेटी पर भी इतना जुल्म हुआ कि गुस्ल देते वक्त, अदादारों गुस्ल देते वक्त, अरे अली ने एक मरतबा चीख मार दी, आवाज दी, जहरा अरे आपकी पसलियां इस तरह से टूटी हुई थी। अदादारा ने मजलूम करबला, बस मैंने जहमत तमाम कर दिया। तारीख ये कहती है कि तीन ऐसी बेटियां थीं जो वक्त से पहले ज़ईफ़ा जैसी नजर आने लगी थी, एक रसूल की बेटी फातिमा, एक अली की बेटी ज़ैनब और एक हुसैन की बेटी सकीना। जब मैंने तीनों की तारीख देखा तो बड़ा तअज्जुब हुआ, अरे ज़हरा की उम्र सिर्फ 18 बरस की है और 18 बरस की उम्र में इतने मसाइब पड़ गए कि सर के बाल सफेद हो गए, अरे खड़े होकर चल नहीं सकती, दीवार का सहारा लेकर सैयदा चलती हैं। और हमेशा ये आवाज देती थी, बाबा अरे सुबत अलैया मसाइब लो अन्हा सुबत अलैया में, अल्लाह हसनैन और ज़ैनब की माँ के सदक़े में बच्चों को सब्र और सुकून अता फरमाए, घर वालों को सब्र सुकून और तसल्ली अता फरमाए, मरहूमा की रूह के दर्जात बुलंद फरमाए। अदादारा ने मजलूम करबला, और जो दूसरी बेटी जो अली की बेटी ज़ैनब है, अदादारो उस पर इतने ताजियाने पड़े, अरे ज़ैनब के सर के बाल कहाँ सफ़ेद हो गए, अरे जैसे ही कूफा के बाजार में ज़ैनब दाखिल होती है, अरे मजमा अगियार को देखती है, तारीख कहती है ज़ैनब के स्याह बाल सफ़ेद होते हुए नजर आए। अदादारा ने मजलूम करबला, बस मैंने जहमत तमाम कर दिया। ये दो वो बेटियां थी कि ज़ैनब ज़ईफ़ा जैसी नजर आई, जनाब फातिमा ज़हरा ज़ईफ़ा जैसी नजर आ रही हैं, लेकिन अगर आप उम्र देखिए तो जनाब ज़हरा की उम्र 18 बरस, चलो हो सकता है कोई 18 बरस में ज़ईफ़ा जैसी नजर आने लगे, मैंने जनाब ज़ैनब की उम्र को देखा तो 40 से 50 बरस की उम्र, चलो हो सकता है मसाइब से इस एज में कोई ज़ईफ़ा जैसी नजर आने लगे, मगर हायरे हुसैन की यतीमा सकीना उसकी उम्र तो सिर्फ 4 बरस की थी, वो ज़ईफ़ा जैसी कैसे नजर आने लगी। इसीलिए सकीना इतनी बदल गई थी कि जब कैद खाना है शाम में अरे बाबा का सर आता है, एक मरतबा सकीना ने बाबा के सर को अपनी आगोश में रखा, ये सर वो था जो दिन की धूप और रात की ओस में लगातार फिर रहा था, चेहरे पे गर्द गुबार थी, सकीना ने अपने नन्ने नन्ने हाथों को बाबा के सर पे रखा, बालों को सवारा, चेहरे से गर्द साफ की, आवाज दी, बाबा ये मेरे बाबा, अरे ये आपका क्या हाल हो गया है, सूखे हुए, मैंने जहमत तमाम कर दिया, बाबा ये आपके होंठ इतने सूखे क्यों हैं, सूखे हुए लबों पे रख के कहा, बाबा अरे मन कतल का तशाना, ए मेरे बाबा अरे इतना प्यासा आपको किसने जिबा कर दिया, एक मरतबा चेहरे पर देखा लहू लगा हुआ था, आवाज दी, बाबा मन खज़बा कहा मज़लूमा, ए बाबा अरे आपकी दाढ़ी को आपके लहू से किसने खिसाब कर दिया, और यह मजलूमियत भरा चेहरा देखा, कहा बाबा मन कतल का मजलूमा, बाबा इस मजलूमियत के साथ आपका गला किसने अलग किया। अदादारो जनाब सकीना बैन करके रोती जा रही हैं, लेकिन हुसैन के दोनों आंखें बंद थी, जनाब सकीना ने आंखों पे हाथ रखा, ए मेरे बाबा ये इंसाफ तो नहीं हुआ, मैंने आपकी प्यास को अपनी आंखों से देखा, मैंने आपके जख्मों को अपनी आंखों से देखा, ए मेरे बाबा अरे आप भी तो अपनी आंखें खोलिए, सकीना का चेहरा देखिए, जख्मी पूछ देख कर बताइए क्या आपकी बेटी वैसी ही नजर आ रही है जैसी करबला में छोड़ कर गए थे। ए बाबा
सकीना अब जिंदा नहीं रहे। सयालम उल्लज़ीना ज़लमू अय्यमुल क़ल्बि यनक़लिबून। परवरदिगार तुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम का वास्ता, जो मेहनत परेशानी दूर फरमा, जो मकरूज़ उनको कर्ज पता फरमा, जो बीमार हमें शफाए कामिल आजिल इनायत फरमा। परवरदिगार तमाम उलमाए किराम और मराजे इज़ाम का साया हमारे सर पर बाकी रख। परवरदिगार मरहूमा के दर्जात को बुलंद फरमा, मग़फ़िरत फरमा, तमाम गुनाह सगर और माफ़ कर ले। पसमंदगान को सब्र जमील की तौफीक इनायत फरमा। इमाम ज़माना अज़्ज़ल्लाहु ताला फ़र्जहु शरीफ के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हम सबको इमाम के आवाम अनुसार में शुमार फरमा। आप हज़रात से गुजारिश है, एक मरतबा सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह इख़लास की तिलावत फरमा कर मरहूमा हसीन बानो बिनते बादशाह हुसैन साहब के रूप में। السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین ولی اللہ، السلام علیکم یا فاطمہ الزہرا سیدت النساء العالمین، السلام علیکم یا حسن مصطفیٰ علیہ السلام، السلام علیکم یا ابا عبد اللہ وعلى ارواح التی حلت بفنائک علیکم انی سلام اللہ ابدا ما بقیت بقی اللیل والنہار وعلى جعله آخر عہد منی لزیارتکم، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی صحاب الحسین، السلام علیکہ ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین ولی اللہ، السلام علیکم جمیعا شہداء کربلا اسراء کربلا، السلام علیکہ غریب الغربا، السلام علیکہ معین الضعفا، السلام علیکہ شمس الشموس، السلام علیکہ انیس النفوس، السلام علیکہ ایہ المدفون بارض طوس، السلام علیکم یا مغیث حیثیت و عزب عارفی یوم الجزا، السلام علیکم یا سلطان العرب والعجم، السلام علیکم یا ابو الحسن علی ابن موسیٰ رضا و رحمت اللہ و برکاتہ، السلام علیکم یا ایل الحیات و سفینۃ النجات، السلام علیکم یا شجر طوبی و سدرۃ المنتہا، السلام علیکم یا مولانا صاحب العصر و الزمان، السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمٰن، السلام علیکم یا مظہر الایمان، السلام علیکم یا شریک القرآن، السلام علیکم یا امام الانس والجان، السلام علیکم یا امام زماننا، هذا جل فرجک و سهل الله مخرجک و ظهورک، السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ۔ مولانا سے گزارش ہے کہ نظر مولا کا اہتمام ہے، حضرات کو بڑے مولانا تشریف لے جائیں گے، جن حضرات کو اجازہ لینا ہو اجازے میں مطلب میرے پاس رکھا ہوا ہے۔ तेरा ब्याह है।